A very warm welcome to my channel. This is Kanchan Gupta and channel is UGC Education Paper 2. So today's topic is ex post facto research. Last time we have covered with many of other types of the research, that is longitudinal, cross-sectional, applied, action, pure, descriptive, exploratory, narrative, phenomenology, ethnography. We have covered almost every type of research. Now we have left with the ex post facto research, explanatory research, and the last is experiment. So sorry, ex research hai. So hum three researches hamari left hain, to side by side isko cover up karte chalenge. So aaj ka jo research topic hai, that is ex post facto research, right? Ex post facto research, basic iske introduction pe aate hain. Introduction is, the ex post facto research is kind of research in which researcher predict karta hai the possible causes, that means first of all it happens, this research happened, or log karte hai that the already occurred, jo pehle ho chuki hai ghatna, uske bare mein uske effect ko pata karne ke liye predict karte hai ki aakhir kya hua hoga. It is a kind of retrospective. It is a kind of retro. आप retro समझते हैं ना, retrospective. एक ये retrospective research है जहाँ पर researcher क्या करता है, try करता है to trace the history in order to find out the basic reason behind the event. So हमने यहाँ पढ़ा basic reason find out करने के लिए हम जो है research करते हैं, या उसके causes का पता कि क्यों ये घटना हुई होगी, right? Now it is a true correlational research. एक correlation research है जो होने वाली घटना को correlate करके पता की जाती है. It is a very causal comparative research है. Direct control रहता है यहाँ पे, direct control जो है वो dependent variable के ऊपर नहीं रहता है because the situation has already occurred. तो उसमें controlling जो है वो बहुत ही lack है यहाँ पे. The conclusions regarding the relationship between the variables are inferred without intervening. इंटरवेंशन नहीं होता है यहाँ पे, नो इंटरवेंशन, ओनली बिकॉज आपको पता ही है, बिकॉज द सिचुएशन हैज़ ऑलरेडी अकर्ड, तो इसमें इंटरवेंशन का सवाल ही पैदा नहीं होता है. तो सिचुएशन जो हैज़ ऑलरेडी अकर्ड, बिकॉज द सिचुएशन हैज़ ऑलरेडी अकर्ड. एक्सपोज फैक्टर रिसर्च में जो ग्रुप है विद द क्वालिटीज दैट ऑलरेडी एक्सिस्ट एज कम्पेयर ऑन मोस्ट on some dependent variable, that means कि जो group है qualities का वो already exist हो चुका है, ठीक है. Now moving on, it is a very interesting point to note that जो researcher है predict a cause predict करता है on the basis of controlled effect, यानी कि no variation can be done on the effect. उसमें controlled effect होता है which has already taken place on the basis of the independent variable. राइट, बिल्कुल, बिकॉज जैसे मैंने ऑन द होल आपको बताया, बिकॉज द सिचुएशन हैज़ ऑलरेडी अकर्ड, तो उसके कॉजेज, उसके रीज़न, व्हाई इट हैपेंड, व्हाट आर द रीज़न बिहाइंड इट, व्हाट आर द कॉजेज ऑफ इट, इसमें कंट्रोलिंग नहीं होता है, नो वेरिएशन, नो इंटरवेंशन, राइट. दस एक्स पोस्ट फैक्टर रिसर्च कैन बी डिफाइंड एज अ एम्पिरिकली बेस्ड इन्वेस्टिगेशन. अनदर की टर्म इज एम्पिरिकली. एम्पिरिकल जो होता है दैट इज वॉट, एम्पिरिकल बना है एक्सपीरियंस से, कि जो लोगों ने उस घटना को एक्सपीरियंस किया है उसके बेस पे क्या होती है, इन्वेस्टिगेशन होती है, राइट. उसी के बेस पे इन्वेस्टिगेशन होती है विच डज नॉट इन्वॉल्व द रिसर्चर्स डायरेक्ट कंट्रोल ओवर द इंडिपेंडेंट वेरिएबल बिकॉज दे हैव ऑलरेडी लीड टू द इफेक्ट्स विच कैन नो एक्सपोज फैक्टर रिसर्च मोर बी मैन्यूपुलेटेड. सो इसमें ऑब्वियसली की वर्ड है यहाँ पे नो मैन्यूपुलेशन. ऑन द होल वही बात है, क्योंकि बिकॉज यहाँ पे जो सिचुएशन है वो ऑलरेडी हो चुकी है, तो नो मैन्यूपुलेशन, नो इंटरवेंशन, नो कंट्रोलिंग, राइट. सो इट इज कंप्लीटली एंड प्योरली बेस्ड ऑन ट्रू कॉजल कंपेरिजन, ट्रू empirically based investigation, कि आप उस टाइम पे उनके एक्सपीरियंस को इन्वेस्टिगेट करते हैं जिनके साथ वो घटना हुई है, राइट. द कंक्लूजन्स रिगार्डिंग द रिलेशनशिप बिटवीन द वेरिएबल्स आर इन्फर्ड विदाउट इंटरवेनिंग और वेरिंग, वेरी करना, इंडिपेंडेंट हो चाहे वो डिपेंडेंट वेरिएबल हो, उसमें बिना किसी चेंजेस के यहाँ पे रिलेशनशिप को फाइंड आउट किया जाता है. एक एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे एक बच्चा है, अ चाइल्ड इज अ डेलिक्वेंट है, दैट इज़ वन हु इंडल्ज रहता है क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में.
देन इन ऑर्डर टू फाइंड द बेसिक रीज़न बिहाइंड सच डेलिक्वेंसी, कि इसका बेसिक रीज़न क्या है कि वो इतना डेलिक्वेंट है, इन क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व है, रिसर्चर क्या करता है कि वेरियस इवेंट्स को जो है दैट हैव अकर्ड एंड दैट मेनी पॉसिबिलिटीज़ दैट वुड हैव कंट्रीब्यूटेड टू द कंसर्न डेलिक्वेंसी बिहेवियर, उस बच्चे से बात करता है, उस बच्चे के जो है घर की हिस्ट्री पता करता है कि क्या रीज़न है जो बच्चा इतना क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व रहता है, क्या उसका सोशल बैकग्राउंड ऐसा है या उसका फैमिली बैकग्राउंड ऐसा है या बच्चे के साथ कुछ ऐसी घटना हुई है जिसने उसको मजबूर कर दिया है। तो वॉट एवर द रीज़न, हम यहाँ पे क्या फाइंड आउट करते हैं, वी फाइंड आउट द कॉजेज ऑफ दैट सिचुएशन, वॉट आर द रीज़न बिहाइंड इट, वाई इट इज हैपन्ड, जो है कंसर्न विद ऑल दिस क्वेश्चन। सो इसमें नो कंट्रोलिंग, नो मैन्युपुलेशन, नो रैंडमाइजेशन, सो ये सब चीज़ें जो है एक्सपोज फैक्टर में नहीं होती है, रीज़न बिहाइंड बिकॉज वी हैव कवर्ड द सिचुएशन विच हैज़ ऑलरेडी अकर्ड। द एक्सपेक्टेड जो पॉसिबिलिटीज होती है मे बी लैक ऑफ डिसिप्लिन, दैट स्कूल फैमिली हिस्ट्री रीज़न बता रहे हैं कि मे बी दैट बिकॉज पॉसिबिलिटी कि उसकी फैमिली हिस्ट्री ऐसी है या उसके स्कूल में साथ कुछ हुआ है या पीयर इफेक्ट है, उसके जो साथ में फ्रेंड्स हैं वो ऐसे हैं, नेबरहुड ऐसा है, सोशलाइजेशन उसका ऐसा है। तो ये फाइंड आउट करने के लिए हमने एक्सपोज फैक्टर रिसर्च किया है। मूविंग ऑन टू द कैरेक्टरिस्टिक्स, based on the concept of exposed factor research, it is known as the causal comparative research. This is certain characteristics are there. First is the research has a control or comparison group. Like जो research होती है is done on the basis of the study of cause. कारण के basis पे study होती है, right? कारण के basis पे which has already occurred. It becomes very necessary for the researcher to keep a control group, है ना, which may be comparison with the actual experimental group later on. क्योंकि उसके बाद जब हम लोग क्या करते हैं, जो experimental group के ऊपर comparison कर रहे हैं बाद में, in order to analyze the causes that already occurred, उन कारणों का पता लगाने के लिए जो चीज़ें पहले हो चुकी हैं, ठीक है। तो कुछ control जो होता है, एक little control आप expect कर सकते हो, बिहेवियर एक्शन इवेंट और द ट्रीटमेंट और इंडिपेंडेंट वेरिएबल ऑफ द रिसर्च कैन नॉट बी मैन्यूपुलेटेड और चेंज, यहाँ पे मैन्यूपुलेशन नहीं होता है, यू कांट चेंज द सिचुएशन। एक्सपोज फैक्टर रिसर्च इज अ काइंड ऑफ स्टडी विच ट्राइज टू प्रिडिक्ट द कॉज, वी आर ट्राइंग टू प्रिडिक्ट द कॉज कि ये कारण हुआ होगा, वी ट्राइंग टू प्रिडिक्ट द रीजन ऑन द बेसिस ऑफ एक्शंस दैट हैज ऑलरेडी अकर्ड, जो एक्शंस पहले हो चुके हैं उनके बेसिस पे वी प्रिडिक्ट समथिंग कि इट माइट बी दैट सिचुएशन, इट माइट बी दैट द रीजन बिहाइंड द सिचुएशन, बट द पॉइंट इज वी कांट मैनिपुलेट द सिचुएशन, हम उसको एज इट इज ही प्रेजेंट करते हैं जैसे वो सिचुएशन हुई है। नाउ थर्ड है यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक्स, द रिसर्च फोकस रहता है उसके इफेक्ट्स पे, उसके इफेक्ट पे, सिंस जो रिसर्चर है ट्राइज टू एनालाइज एंड प्रिडिक्ट द रीजन बिहाइंड द अकरेंस ऑफ दैट इवेंट, देयर फर्स्ट अटेंशन इज टू फोकस ऑन दैट इवेंट दैट हैज ऑलरेडी अकर्ड। सो वी जस्ट, हमारा जो मेन फोकस होता है वो उस इवेंट पे होता है, ना कि मैन्युपुलेट करना है हमें या उस पर कंट्रोल करना है, जो सिचुएशन जैसी हुई है उसी को प्रेजेंट करना है। ओनली आफ्टर हैविंग द डिटेल स्टडी ऑफ दैट फिनोमिना रिसर्चर ट्राइज टू डिटरमाइन द कॉजेज बिहाइंड इट। सो फर्स्ट ऑफ ऑल जो है डिटेल में उसकी स्टडी होती है, देन उसके कारणों का यानी कि कॉजेज का पता लगाया जाता है, उसके इफेक्ट, इट माइट बी इफेक्ट आर फ्यूचर ऑल्सो, उसके इफेक्ट का पता लगाया जाता है। बट जो मेन कंसर्न रहता है एक्सपोज फैक्टर रिसर्च का वो डिटेलिंग पे रहता है कि वो सिचुएशन ऐसे ऐसे हुई है, देयर माइट बी अ कॉजेज ऑफ दैट। द रिसर्च जो है ट्राइज टू एनालाइज द हाउ एंड वॉट एस्पेक्ट ऑफ दैट इवेंट, सो वी हैव कॉन्सेंट्रेट ऑन द हाउ एंड वॉट एस्पेक्ट जो है ऑफ दैट इवेंट। सो सिंस रिसर्चर ट्राइज टू अंडरस्टैंड द कॉजल इफेक्ट बिहाइंड दैट फिनोमिना, घूम फिर के एक ही बात है, कॉजेस का पता लगाना, उसके इफेक्ट का पता लगाना कि हो सकता है हमारे फ्यूचर को, आने वाले फ्यूचर को वो इफेक्ट करे, राइट। सो उसकी एक प्रिडिक्शन होती है, इट एक्सप्लोर करता है पॉसिबल इफेक्ट्स को, कॉजेस को, विद द हेल्प ऑफ एक्सपोज फैक्टर रिसर्च वी आर ट्राइंग टू एनालाइज करते हैं कॉज एंड इफेक्ट फिनोमिना को, एक्शन और बिहेवियर। सो यहाँ पे एक और टर्म हमें जो है निकल के आई है, दैट इज कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप, कि कारण का जब हम पता लगा रहे हैं तो ऑब्वियसली हम उसमें होने वाले इफेक्ट्स का, जो आज हमारे प्रेजेंट को इफेक्ट करेगा या फ्यूचर को इफेक्ट करेगा, उसका पता भी लगाते हैं। तो उन जब हम फ्यूचर का या प्रेजेंट का पता लगाते हैं तो थोड़ा बहुत अ लिटिल कंट्रोल हम एक ग्रुप पे रखते हैं, राइट।
चलिए, वट आर द स्टेप्स ऑफ एक्सपोज फैक्टर रिसर्च? द प्रोसेस ऑफ एक्सपोज फैक्टर इज अ सिस्टमैटिक प्रोसेस. इट फॉलोज अ वेरी डिफरेंट सीक्वेंस को फॉलो करता है. अकॉर्डिंग टू इजैक एंड मिकल 1971, फॉलोइंग द फॉलोइंग स्टेप्स अकॉर्डिंग टू द इजैक एंड माइकल, राइट, अकॉर्डिंग टू द माइकल 1971 में ये स्टेप्स आए थे. फर्स्ट हमें प्रॉब्लम का पता लगाना है, कौन सी प्रॉब्लम है. वे आर नेसेसरी, हमें फोकस करना है अपनी प्रॉब्लम पे जिसके ऊपर हमें स्टडी करनी है. दे डू नॉट ओनली नीड टू फाइंड आउट द प्रॉब्लम, दे नीड टू फाइंड आउट डिटरमाइन एनालाइज एंड डिफाइन दैट प्रॉब्लम विच मे बी डीलिंग विद. कि सिर्फ एक प्रॉब्लम का पता, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि ये पहले उसकी डिटेलिंग होती है कि उस प्रॉब्लम आखिर वो प्रॉब्लम थी क्या. उसके बाद उस प्रॉब्लम के कॉजेस का पता लगाया जाता है, उसके रीजंस का पता लगाया जाता है. फिर देन उसके बाद इफेक्ट की बारी आती है कि क्या वो हमारे फ्यूचर या प्रेजेंट को अफेक्ट तो नहीं करेगा. तो डिटरमाइनिंग द प्रॉब्लम, देन रिव्यू ऑफ लिटरेचर कि बिफोर ट्राइंग टू प्रिडिक्ट, ठीक है, उसके कॉजल रिलेशनशिप को जो है प्रिडिक्ट करने से पहले रिसर्चर नीड्स टू स्टडी ऑल द रिलेटेड सिमिलर लिटरेचर को उसको स्टडी करता है, विच मे हेल्प इन फर्दर एनालिसिस प्रिडिक्शन और कंक्लूजन में हेल्प करता है. देन थर्ड इज़ द फॉर्मुलेशन ऑफ हाइपोथेसिस. इसमें फॉर्मुलेशन होता है. अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइएगा कि फॉर्मुलेशन ऑफ हाइपोथेसिस इज ऐसी कौन सी रिसर्च है जिसमें नहीं की जाती है, ठीक है. द चलिए मूविंग ऑन टू द इट्स एक्सप्लेनेशन. द थर्ड स्टेप जो है एक्सपोज फैक्टर का, इस प्रपोज करना द पॉसिबल सोल्यूशंस को कि क्या पॉसिबल सोल्यूशन या क्या ऑल्टरनेटिव्स हो सकते हैं. They need to list out the assumptions which will be basis on the hypothesis. उसी hypothesis के basis पे assumptions and hypothesis के ही basis पे procedures को find out किया जाता है. Now, fourth step है designing. जब हमने problem find out कर लिया कि what is the problem, then उसके लिए हमने क्या किया, review किया, review of the literature किया, and then उसके बाद हमने क्या किया था, hypothesis की formulation की, राइट. उसके बाद हम करेंगे डिज़ाइनिंग. जब हमने हाइपोथेसिस बना लिया उसी के बेसिस पे हम डिज़ाइनिंग करते हैं कि वंस द प्रॉब्लम हैज़ बीन डिफाइंड, एक बार प्रॉब्लम डिफाइंड हो गई है, हाइपोथेसिस हैज़ बीन पोस्टुलेटेड, हाइपोथेसिस बन गए हैं, रिसर्चर नीड्स टू सेलेक्ट द सैम्पल किस सैम्पल पे उन्हें ये रिसर्च करनी है जो कि उनके फिट हो सके उनके क्राइटेरिया ऑफ द स्टडी पे. Now they also need to select the scale or construct instrument for collecting the required information. अब उन्हें वो instrument, वो method, वो sources का पता करना है जिससे उन्हें information को लेना है. So ये designing में लिखा जाता है, designing की जाती है कि what would be the sample, right? What would be the method of collecting the information, right? What are the sources of that information? तो ये everything जो है are included in the designing. देन उसकी वैलिडिटी चेक की जाती है क्योंकि इवेंट पे बेस्ड होते हैं तो उसकी वैलिड के वो जो घटना है वो एक्चुअल में रिसर्च के लायक है. कि रिसर्चर नीड्स टू वैलिडेट द सिग्निफिकेंस ऑफ देयर रिसर्च. सो दे नीड टू कॉशियस होना चाहिए रिगार्डिंग द एक्सटेंट टू विच देयर फाइंडिंग्स वुड बी वैलिड. कि वो टॉपिक लीजिए रिसर्च के लिए जो वैलिड हो, ठीक है, सिग्निफिकेंट हो, हेल्पफुल हो इंटरप्रेटिंग या ड्राइंग इन्फ्रेंसेस के. मतलब अगर आप कोई रिसर्च कर रहे हो तो ऑब्वियसली वो रिसर्च किसी के लिए फ्रूटफुल होनी चाहिए, बेसलेस नहीं होनी चाहिए. एंड देन लास्ट इज इंटरप्रिटेशन कि फाइनली जो है रिसर्चर नीड्स टू एनालाइज, इवेलुएट एंड इंटरप्रेट द इंफॉर्मेशन कलेक्टेड. इट इज़ ऑन द बेसिस ऑफ दिस स्टेप ओनली. सो रिसर्चर सेलेक्ट करता है बेस्ट पॉसिबल ऑल्टरनेटिव्स को of causes which might have lead the effects to occur. So it's last time जो आता है क्या आता है, interpretation की बारी आती. So हमने क्या किया, सबसे पहले statement of the problem, review of the literature, hypothesis formulation, then designing, then validity of the research, and the last is interpretation of the conclusion. So these are the steps of exposed factor research. Moving on to the very good strength and weaknesses. अब exposed factor research है, इसकी strength क्या हो सकती है. थोड़ा जूम करके देखते हैं अगर आपको क्लियर हो जाए तो, ठीक है ना. चलिए, यस, इट इज़ कंसीडर्ड एज अ वेरी रेलिवेंट मेथड इन दोज बिहेवियरल रिसर्चेस वेयर वेरिएबल्स कैन नॉट बी मैनिपुलेटेड.
बार बार वही टर्म्स आएंगे क्योंकि इसमें वेरिएबल्स मैनिपुलेट नहीं होता है. इट इज़ अ वेरी रेलिवेंट मेथड कि जो सिचुएशन हुई है उसको ऐसे ही प्रेजेंट किया जाता है. एग्जाम्पल ऑफ सच रिसर्चर्स कैन इंक्लूड मैनी सोशियोलॉजिकल, जैसे डेलिक्वेंसी टॉपिक है या कोई एजुकेशनल वेरिएबल है अचीवमेंट से रिलेटेड, उन टॉपिक्स को यहाँ लिया जाता है. इट इज़ मोर यूजफुल देन द एक्सपेरिमेंटल रिसर्च बिकॉज इट कैन बी यूज इन एनालाइजिंग द कॉजेज ऑन द बेसिस ऑफ इफेक्ट. कॉजेज का पता लगाया जाता है जो घटना हो चुकी है. ठीक है, इट इज़ अ वेरी लेस टाइम कंज्यूमिंग एज वेल एज इकोनॉमिकल. इट गिव्स अ चांस टू द रिसर्चर्स टू एनालाइज द बेसिस ऑन द पर्सनल ओपिनियन एंड देन कम आउट विद द बेस्ट पॉसिबल कंक्लूजन. इम्पेरिकल होती है, जैसे मैंने आपको बताया जो घटना हुई है उसके एक्सपीरियंस बेस्ड में इन्वेस्टिगेशन होता है. रिसर्चर हैज़ अ कंट्रोल होता है इन ए कंपैरिजन ग्रुप में, क्योंकि जो ग्रुप आप पिछला जिनके साथ वो घटना हुई है और जो आज का ग्रुप है उनमें लिटिल बिट आप कंपेयर करते हो तो थोड़ा बहुत कंट्रोल उसमें रहता है. फॉर फ्यूचर प्रोडिक्शन येस, सैम्पल्स आर सेलेक्टेड होते हैं एंड कैटेगराइज्ड अकॉर्डिंग टू द डिपेंडेंट वेरिएबल. डिपेंडेंट वेरिएबल के अकॉर्डिंग उनको सेलेक्ट एंड उसको कंपेयरिंग जो है कैटेगराइज किया जाता है रिसर्च फोकस के इफेक्ट को पता लगाने के लिए. इट एक्सप्लोर द पॉसिबल इफेक्ट्स एंड कॉजेज, राइट, इफेक्ट्स एंड कॉजेज. नाउ द रिसर्च tries to analyze how and what aspect of that event, how and what aspect of that event. Now moving on to the weaknesses. वीकनेस क्या है, वी हैव डिस्कस्ड अर्लियर कि जो रिसर्च होते हैं कैन नॉट मैनिपुलेट. देखिए मैनिपुलेशन नहीं करोगे तो इसके ज़्यादा से ज़्यादा जो है इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को हम कवर अप नहीं कर पाएंगे, तो ये एक वीकनेस भी है, ये स्ट्रेंथ भी है. रिसर्च कैन नॉट रैंडमली असाइन, येस रैंडमली हम कुछ भी पिक नहीं करते हैं. जिन लोगों के साथ वो घटना हुई है, जिन लोगों ने उस सिचुएशन को फेस किया है, हम उन्हीं से वैसे सैंपल उठाते हैं, तो वो रैंडमली नहीं होता है. द रिसर्चर्स मे नॉट बी एबल टू प्रोवाइड अ रीजनेबल एक्सप्लेनेशन, एक रीज़न के बेस पे एक्सप्लेनेशन नहीं कर पाते हैं, राइट. रिस्क ऑफ इम्प्रॉपर रिजल्ट का रिस्क रहता है क्योंकि इसमें काफ़ी फैक्टर्स आ जाते हैं कि जिनके साथ हुई वो घटना वो धुंधली पड़ गई है उनके माइंड में, वो ठीक से डिस्क्राइब नहीं कर पा रहे हैं या उसके बारे में कोई भी उस टाइम पे मीडिया नहीं था. सपोज़ वो सिचुएशन काफ़ी पुरानी है तो उस टाइम मीडिया भी इतना जो है फेमस या उतना ट्रेंडी नहीं था कि उसने उस टाइम की पिक्चर्स ली हो या उस टाइम का कोई टेलीकास्ट किया हो, तो आपके पास वेरी लैक ऑफ इंफॉर्मेशन होती है टू कवर दैट इवेंट. या लोग हैं वो मर गए हैं क्योंकि वो इवेंट बहुत ही पास्ट का है, या उनकी जो आने वाली जो मीडिया है वो उनके होने वाले लास्ट होने वाले इवेंट को इतना अच्छे से नहीं बता पाएगी. तो काफ़ी फैक्टर्स होते हैं जो एक्सपोज फैक्टों में जो है आपकी रिसर्च को काफ़ी वेग बना देते हैं, राइट. सो इम्प्रॉपर बना देते हैं. लैक ऑफ वैलिडिटी होती है रिलायबिलिटी बिकॉज देर इज़ अ नो क्रॉस चेक, क्रॉस चेक की संभावना काफ़ी कम होती है. इसलिए लैक ऑफ साइंटिफिक स्टडी रिगार्डिंग कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप, वेरी लैक ऑफ स्टडी, राइट. सो आई होप एवरीथिंग इज क्लियर. सो लेट्स सम अप इट, क्योंकि अब हमने स्ट्रेंथ पढ़ लिए हैं, स्टेप्स पढ़ लिए हैं, वीकनेसेस पढ़ ली हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ लिए हैं. तो आई होप एक्सपोज फैक्टर रिसर्च इज क्लियर नाउ. नाउ बिफोर मूविंग हम लोग क्या करते हैं, एक सम अप कर लेते हैं वाइंड अप से पहले. इट होल्ड्स अ वेरी गुड पोजिशन इन द फील्ड ऑफ बिहेवियरल साइंस, येस बिहेवियरल साइंस में एक अच्छी पोजिशन रखता है. It is a very only method which is a retrospective in nature. It helps to trace the history in order to analyze the cause and reasons of the effect that has already occurred. So this is the key point. तो इसको हम highlight कर सकते हैं. Here, it is a field of study. It is a retrospective in nature because it helps to trace in order to analyze from the effects that has already occurred. Researcher cannot manipulate, right? This again marks a question on the validity. Validity पे question उठाता है ये. Equally, the researcher cannot randomly assign the subjects को randomly pick नहीं कर पाता है, and even no control over the variables also. Yet, फिर भी it is one of the very useful method. Its several implications in the field of applied research as well as behavioral sciences. So, अगर ये question आता है कि exposed factor research mostly कौन से field में use किया जाता है, तो you can see the applied research or behavioral science में. Investigator can predict the relationship between the variables on the basis of already existing output or effect. Right? So, before ending the session, please subscribe my
channel for more coming up video. Next video will be on experimental research. So देखते रहिएगा मेरे channel को और subscribe ज़रूर कीजिएगा ताकि आपको जो है coming up video की notification मिलती रहे. So thank you so much guys. Have a nice day. Keep watching and take care.